हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। क्या बताओ, आज का दिन ना मूड ख़राब हो गया। आज पंकिन का स्कूल जो है ना मिस हो गया। इस वजह से हो गया क्योंकि मेरा जब तक आँख खुला ना 8:30 बज गया कि मैं एक बार 6 बजे उठा था। पर क्या हुआ ना, पुचकी ना उड़ गया था, तो मैं उसको सुलाते सुलाते ना देर हो गया। और सुलाते सुलाते कब मेरा आँख लग गया मुझे पता ही नहीं चला। मैं उठा हुआ, अभी 5 मिनट बाकी है स्कूल स्टार्ट होने में। तो अब मैं सोचा अभी भेज के फ़ायदा नहीं है। और ऐसे भी अभी जो है ना 1 हफ्ता के लिए हाफ डे चल रहा है, तो हम बोला ठीक है छोड़ दो, आज का दिन जाना नहीं पड़ेगा। फंक्शन भी थोड़ा गुस्सा हो गया हमने। अभी वो एग्ज़ाम भी नहीं था, जस्ट स्टार्ट हुआ, कल ही स्टार्ट हुआ। और ऐसे भी हाफ डे चल रहा है, तुम टेंशन मत लो, कल से मैं उठा दूँगी। क्योंकि पुचकी उठ जाता है कभी कोई ना, मेरा ना नींद ना पूरा मैं फिर से मैं नींद में चला गया था, जिसमें से मैं उठ तो गया, डर से मैं उठा पूरा फट से। पर बहुत देर हो गया, मैं कुछ कर नहीं पा रही हूँ। बेचारा के लिए ख़राब भी लग रहा, बोल रहा था मेरा स्टार्ट हो गया। मतलब ठीक है हाफ डे है, मैं सर से बात कर लूँगी, जैसे सर बोल पूछेगा हम बता देगा। अपनी क्या बोला था, अब मैं जब उठ गया हूँ तो मैं सोचा मैं जाके चाय बना लेती हूँ। मैं ना यहाँ पे कल कबली साग लेके आया था, आपने नहीं लेके आया, तो फिर मैंने सोचा एक बंडल और लोग को भी दे देती हूँ। तो मैं इसमें से थोड़ा सा बनी को दूँगी, थोड़ा सा दूँगी इसको बजिस को। तो मैं लेके जाती हूँ, जब तक चाय बन रहा मैं लोग को दे देती हूँ और देखती हूँ लोग खाता है कि नहीं। बनी तो खाएगा, बनी तो बहुत भागा भूगी करता है, वो ठीक खाएगा। पर बजिस लोग भी खाता है, मुझे पता है। कमली साहब वो लोग बहुत खाता है कि जब हम लोग पहले भी देता था। पहले हम इसको ना अलग करता है। इसको मैंने बुलाया कि छोटू छोटू आजा आजा, तो आ गया। देखो वो कैसे खा रहा है कि इसको कमली से खाना पसंद है। दुल्फिया भी मैंने दिया था, वो खाया, पर थोड़ा सा पड़ा हुआ है, पर वो अभी सूख गया, वो नहीं खा सकता है। पर साग जो है ना पूरा फ्रेश है, उसको खाने देती हूँ। कल तो छत पे पूरा इतना भागा भूगी कर उसको पकड़ने के लिए, आमन पंकिन भाग रहे। देखो कैसे खा रहा है, ये लोग को ऐसा पसंद है। मैं कल मार्केट से लाया था, तो मैंने इसलिए ये वाला दे दिया हूँ। नाले जो मेरा घर में है ना, घर का बाजू में कमली साग भी बहुत उगता है। अभी बहुत जन तोड़ के लेके जाता है, तो मैं बीच बीच में वहाँ से भी तोड़ के मैं देता हूँ इनको खाने के लिए। और ऊपर से मैं गाजर देती हूँ, कुछ ना कुछ जो गाजर है, खीरा है, ये सारा चीज़ देना चाहिए। हर टाइम में ऐसा नहीं कि कैबेज वैबेज देना चाहिए। तो सब चीज़ मिला के देगा ना, उन लोग को गैस फैस नहीं होगा।